आज हम मेटल की एसिड से रिएक्शन को समझेंगे वो किस प्रकार से होती है। तो इसके लिए यहाँ पर हमने हाइड्रोक्लोरिक एसिड ले लिया है। ये हमारा HCl है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है। और इसकी अब रिएक्शन हम कराएंगे मेटल से, और मेटल में हमने लिया है मैग्नीशियम। तो हम इसमें मैग्नीशियम ले रहे हैं और अब इसकी हम रिएक्शंस कराएंगे इसके साथ। तो देखिए क्या होता है। देखिए ये रिएक्शन हो रही है, आपको ये रिएक्शन दिखाई दे रही होगी। अब इसमें से एक गैस निकल रही है जो कि हाइड्रोजन गैस है। अब इसकी पहचान क्या होती है कि जब हम इसके पास जलती हुई तिली लेके आएंगे तो देखिए पॉप साउंड सी सुनाई दे रही है। ये हाइड्रोजन गैस की जो है वो पहचान है।